वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। आज बहुत दिन बाद और एक पार्सल आया है। इसमें रोलैंड जुनू जी है। ये देखिए, ये कोलकाता से कल डिस्पैच हुआ था 4 दिन पहले। आज मेरे पास आके पहुंचा है, तो आज इसको अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे क्या कंडीशन है। ठीक है, ये देखिए। चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। इसको खोल लिया हूँ। ये देखिए, इसके अंदर ये पैकिंग किया हुआ है ताकि डैमेज ना हो। बहुत बढ़िया से पैकिंग किया हुआ है। चलिए निकाल लेते हैं। ये देखिए, इसके साथ ओरिजिनल बैग है। चलिए इसके अंदर निकालते हैं। इसके अंदर क्या है? ये है जुनू जी का अडेप्टर, ओरिजिनल अडेप्टर। साइड में रखते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल नया पीस है। कोई भी क्रैचेस नहीं है, एकदम डेमो कंडीशन। इसके साथ ये कार्ड है 1 GB का, साथ में अडेप्टर। ये देखिए, बिल्कुल ब्रांड न्यू पीस। चलिए ऑन। चलिए फ्रेंड्स, इसको अभी ऑन करते हैं। देखिए इसका सीरियल नंबर। ये देखिए, ये डिस्प्ले हो रहा है लेकिन थोड़ा प्रॉब्लम है। डिस्प्ले लगभग चलेगा लेकिन प्रॉब्लम है इसमें। बाकी सब ठीक है। बार बार ऑन करने से भी ठीक ठाक चल रहा है। मतलब ये आधे घंटे 1 घंटा चलने के बाद डिस्प्ले सही हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। इसका सीरियल नंबर देख लीजिए फिर से। पीस बिल्कुल न्यू पीस है। अगर किसी को इसको ऑर्डर करना है कीबोर्ड को, तो हमसे कांटेक्ट कीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा डिटेल्स मिल जाएगा, व्हाट्सअप कीजिएगा। बस आज के लिए इतना ही है। प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये नया वीडियो आपको अपडेट मिल जाएगा जब नया इंस्ट्रूमेंट इंपोर्ट होगा। तो बस आज के लिए इतना ही है। थैंक यू।